किसी भी व्यक्ति को सीआरडीआई का, कॉमन रेल का या यूरिया डोज़र का काम स्टार्ट करना हो और अच्छी मशीनरी चाहिए हो तो हमारे यहाँ पे ट्रेनिंग और मशीनरी दोनों अवेलेबल हैं। आपका पूरा सहयोग किया जाएगा। दिए गए नंबर पे कॉल कीजिए। धन्यवाद। हेलो एवरीवन एंड वेलकम आज के हमारे इस वीडियो में। तो आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं इंजन में आने वाली, खासकर हम बात कर रहे हैं यहाँ पे डीजल इंजन की। डीजल इंजन में आने वाली जो वाइब्रेशन है, मिसिंग है, या जो स्मोक प्रॉब्लम है, कई लोगों को इस तरह की दिक्कत कभी कभी समय समय पे आती रहती है कि मेरी गाड़ी सही चल रही थी, एकदम से उसमें जो है मिसिंग आ गई, उसके बाद उसमें जो है वाइट स्मोक आ जाता है, कभी उसमें ब्लैक स्मोक आ जाता है। तो ये सारी चीज़ें एकदम से उसमें हो जाती है। और जो इंटरेस्टिंग यहाँ पे पॉइंट है सबसे ज़्यादा, वो ये है कि गाड़ी में किसी भी प्रकार का कोई भी फॉल्ट कोड नहीं है। आपके इंजन के डैशबोर्ड पे एक चेकलाइट बनी होती है, इंजन चेकलाइट करके इस तरीके से एक जो है चेकलाइट बनी रहती है। तो वो चेकलाइट येलो कलर की रहती है, किसी में रेड कलर की रहती है, किसी में दोनों होती है। तो ये चेकलाइट भी नहीं जलती। आप जाएंगे, स्कैन कराएंगे, स्कैन करने पे जो फॉल्ट कोड की लिस्ट आनी चाहिए कि 2-4 कोई तो फॉल्ट कोड हो, कोई भी फॉल्ट कोड जो है वहाँ पे आपको नज़र नहीं आता। तो उस समय क्या किया जाए, उस समय किन किन चीज़ों को चेक किया जाए, ये आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पे सबसे पहले हम कनेक्शन समझते हैं कि मिसिंग क्यों आती है। ये हमारा इंजन सिलेंडर है और ये हमारा पिस्टन है। ये हमारे पास हमारी कनेक्टिंग रॉड है और कनेक्टिंग रॉड फाइनली जो है क्रैंक से जुड़ी हुई है। ठीक, ये हमारे पास यहाँ पे इंजेक्टर लगा हुआ है और ये इलेक्ट्रॉनिक इंजेक्टर है, ये मैकेनिकल इंजेक्टर नहीं है, ये इलेक्ट्रॉनिक इंजेक्टर है। जब इसको करंट की सप्लाई मिलेगी, वोल्टेज सप्लाई मिलेगी, तभी ये फायर करेगा। वोल्टेज सप्लाई से कहाँ से मिलती है? ये जो आपको ग्रीन वायर दिख रही है, ये इंजेक्टर से कनेक्टेड है और एक तरफ ये कनेक्टेड है हमारे ECM से, इलेक्ट्रॉनिक कंट्रोल मॉड्यूल या इलेक्ट्रॉनिक कंट्रोल यूनिट, ECU भी कहते हैं इसे। अब यहाँ पे देखिए मिसिंग कब होगी। ये या तो ये इंजेक्टर फायर ना करे, इंजेक्टर फायर नहीं करेगा। किस कंडीशन में नहीं फायर करेगा? एक कि ये वायर टूट जाए तो इंजेक्टर फायर नहीं करेगा, दूसरा ये ECM खराब हो जाए तो इंजेक्टर फायर नहीं करेगा, या फिर इस इंजेक्टर में कोई प्रॉब्लम हो जाए तो ये इंजेक्टर फायर नहीं करेगा। अब अगर वायर खराब हो गई तो आपकी चेकलाइट ज़रूर आएगी, ECM खराब हो गया तो भी आपकी चेकलाइट ज़रूर आएगी। और अगर इंजेक्टर में कोई इलेक्ट्रॉनिक प्रॉब्लम है, क्योंकि एक इंजेक्टर जो है, अगर मैं एक इंजेक्टर की बात करूं CRDI की, तो ये तो उसकी मैकेनिकल नोजल हो जाती है और यहाँ पे एक उसमें सेंसर या सोलेनॉइड जो है लगा रहता है। अगर सोलेनॉइड में पिन 2 होती हैं, 1 और 2, अगर सोलेनॉइड खराब हो जाएगा तो आपकी चेकलाइट ज़रूर आएगी। लेकिन अगर यहाँ मैकेनिकल नोजल जो है, जो स्प्रे करती है, वो खराब हो गई तो आपकी चेकलाइट नहीं आएगी। तो एक पॉइंट मुझे ये समझ में आता है कि अगर आपकी चेकलाइट नहीं आ रही है तो हमें इंजेक्टर खुलवा करके टेस्ट कराने पड़ेंगे। ठीक, लेकिन क्योंकि आजकल सुविधा इतनी है हमारे आपके जो स्कैनर्स होते हैं कि आप यहाँ पे करंट को ऑफ करके देख सकते हो कि इंजेक्टर काम कर रहा है कि नहीं। अब वो कैसे? जब भी हमारा पिस्टन ऊपर की तरफ आएगा और ये इंजेक्टर फायर करेगा तो यहाँ पे आग लगेगी। ठीक, यहाँ पे जो है ब्लास्ट होगा, कंबशन होगा और उसी की पावर से पिस्टन नीचे जाएगा, क्रैंक को घुमाएगा और फाइनली फ्लाईव्हील घूमेगा। तो अगर मैं अपने स्कैनर की मदद से ECM को कमांड दूं कि भाई इंजेक्टर नंबर 1 पे सप्लाई रोक दो, तो जैसे ही सप्लाई रुकेगी और अगर ये मैकेनिकल नोजल फायर कर रहा था तो सप्लाई रोकने से ये जो फायरिंग है ये भी बंद हो जाएगी और इंजन में मिसिंग आ जाएगी, इंजन की आवाज़ बदल जाएगी। लेकिन अगर सप्लाई बंद करने से इंजन की आवाज़ में कोई परिवर्तन नहीं आता है तो इसका मतलब मेरे इस इंजेक्टर में फॉल्ट है। ठीक, या फिर ये फॉल्ट आपके खैर इंजन में भी हो सकता है, लेकिन यहाँ पे अभी हम बात कर, ये एक मैकेनिकल फॉल्ट में आ जाता है कि हमारी नोज़ल काम नहीं कर रही है, हमारा जो है पिस्टन चिपक रहा है या हमारा जो है वॉल्व काम नहीं कर रहे, तो भी ये सप्लाई रोकने से, अब मान लो आपका इंजेक्टर काम कर रहा है लेकिन आपका पिस्टन जो है चिपक रहा है,
ठीक, या आपके ये वॉल्व जो है ये लीक है, तो भी ये सप्लाई बंद करने से, अगर ये फायर करना बंद कर जाएगा तो भी यहाँ पे जो है इंजन की आवाज़ चेंज नहीं होगी। हालांकि तो फिर उस कंडीशन में आपका इंजेक्टर चेक होगा। इंजेक्टर चेक होगा तब पता लगेगा कि इंजेक्टर सही है या नहीं। अगर इंजेक्टर सही होता है तो फिर हम उस पर्टिकुलर सिलेंडर के अंदर कमी को ढूंढने की कोशिश करते हैं कि वॉल्व खराब है, पिस्टन खराब है, या हमारी कनेक्टिंग रॉड में कोई इशू है। तो इस तरीके से वो डायग्नोसिस आगे बढ़ती है। दूसरा कारण जो हमारे पास मिसिंग का है कि यहाँ पे हमें ये चीज़ बहुत अच्छे से समझनी है कि जो फायरिंग का टाइम है, मान लीजिए आपके पास 4 सिलेंडर का इंजन है, ठीक, ये 4 सिलेंडर का इंजन है और चारों में जो है इंजेक्टर लगे हुए हैं, 1 3 4 2, ठीक। फायरिंग ऑर्डर क्या होता है, 1 3 4 2, मतलब पहला फायर फर्स्ट नंबर सिलेंडर पे होगा, फिर दूसरा फायर सेकंड नंबर पे होगा, तीसरा फायर चौथे पे होगा और आखिरी फायर दूसरे पे होगा। ये जो फायरिंग ऑर्डर है ये आपका कंपनी टू कंपनी चेंज भी हो सकता है, लेकिन जो अमूमन इस्तेमाल किया जाता है वो 1 3 4 2 जो फायरिंग ऑर्डर है वो 1 3 4 2 फॉलो होता है। तो यहाँ पे अगर ये फायरिंग ऑर्डर बिगड़ जाए, किसी कारण से फायरिंग ऑर्डर जो है बिगड़ जाता है, तो भी आपके इंजन में मिसिंग आनी चालू हो जाएगी। या फिर आप देसी भाषा में कह सकते हैं कि पूरी तरीके से करंट नहीं मिले, कि जहां एक को जब 1 नंबर की फायरिंग की बारी आई तो उसकी जो सप्लाई है वो पूरी तरीके से ओके नहीं थी, फिर 3 की जब आई तो वो ओके नहीं थी, ठीक। तो इस वजह से भी आपको मिसिंग जो है मिलती है। पर इलेक्ट्रॉनिक इंजन में फायरिंग ऑर्डर बिगड़ने का जो संभावना है वो बहुत कम होती है, क्योंकि फायरिंग ऑर्डर ECM में ऑलरेडी सेव होता है 1 3 4 2, और वो सही समय पर जो है सप्लाई हर इंजेक्टर को देता है। अब ECM किस आधार पे सप्लाई जो है देता है, वो देता है आपके क्रैंक सेंसर और कैम सेंसर के जो सिग्नल होते हैं उनके आधार पे इंजेक्टरों को करंट दिया जाता है। वो कैसे, कि ये आपका जो फ्लाईव्हील है और यहाँ पे जो आपकी ये कैम है, ये आपकी कैम शाफ्ट है, ये कैम के लोब हैं, ठीक, ये आपकी फ्लाईव्हील है। फ्लाईव्हील सेंसर या क्रैंक सेंसर ये बताता है कि पिस्टन की पोजीशन क्या है, और कैम सेंसर बताता है कि क्या इस पर्टिकुलर सिलेंडर के दोनों वॉल्व बंद हैं या खुले हैं। तो जिस भी किसी सिलेंडर में ऐसी पोजीशन होगी कि पिस्टन टॉप पे है और आपके दोनों वॉल्व एकदम क्लोज्ड हैं, तो ये ECM जो है उस इंजेक्टर को ऑर्डर दे देगा कि आप फायर करो, ठीक। इस तरीके से फायरिंग ऑर्डर निमित्त होता है। अब अगर इस क्रैंक सेंसर पे मिट्टी आ जाए, या फिर जो हमारा फ्लाईव्हील का कॉगव्हील होता है जिसमें दांते बने होते हैं, क्योंकि जब वो दांते घूमते हैं तभी यहाँ पे जो मैग्नेट है इस सेंसर में वो कटती है, सेम इसी तरीके से यहाँ पे इसमें भी दांते होते हैं, और यहाँ पे जो सेंसर दे रखा है वो मैग्नेटिक फील्ड जब लगातार कटती है तो ये सेंसर जो है सिग्नल यहाँ पे ECM को देते हैं। अब अगर किसी कारण से फ्लाईव्हील जो है, फ्लाईव्हील के ऊपर जो कंगा होता है वो टूट जाए, या हमारा सेंसर ख़राब हो जाए, या उस पर मिट्टी आ जाए, या कैम शाफ्ट के गियर के साथ भी कुछ ऐसा हो जाए, तो ECM फिर इन इंजेक्टर्स को प्रॉपरली करंट देने में असमर्थ हो जाता है, और उस समय आपको जो है इस तरह की दिक्कत, मिसिंग, वाइब्रेशन, ब्लैक स्मोक, वाइट स्मोक, ये दिक्कत यहाँ पे मिलती है। तो ये प्रॉब्लम जो है आपको फेस करने को मिलेगी इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम में। इसीलिए समय समय पे आपको अपनी गाड़ी को सर्विस करानी चाहिए, और सर्विस कराने का मतलब ये नहीं है कि आंख बंद करके जो है डीजल फिल्टर बदल दो, ऑयल फिल्टर बदल दो, एयर फिल्टर बदल दो। इन गाड़ियों की सर्विस का मतलब है कि आपके एक एक सेंसर के कपलर को खोल करके, एक एक सेंसर को निकाल करके उनकी साफ सफाई पेट्रोल से, या स्पेशलाइज्ड जो है लिक्विड आते हैं उसके लिए, कि स्प्रे आते हैं अलग से, कि भाई वो स्प्रे से जो है ये सेंसर साफ हो, ये जितने भी कनेक्टर हैं, चाहे वो ECU के हों या सेंसर के हों या इंजेक्टर के हों, वो सबको अच्छे से साफ किया जाए।
तो अगर ये प्रोसीजर आप 4-5 महीने में एक बार दोहराते हैं, आपको आपकी गाड़ी में वैसे भी कोई समस्या नहीं मिलेगी। ये समस्याएं होती ही तब हैं जब इस तरह के जो स्टेप्स हैं साफ़ सफाई के वो नहीं लिए जाते, क्योंकि आजकल आदत हो गई सर्विस पे आइए फ़िल्टर बदल दो बस और गाड़ी को जाने दो। तो ये कोई और ध्यान नहीं रखेगा, जिसकी गाड़ी है उसी को रखना पड़ेगा। तो खैर, जो केस हमने आज देखा है मिसिंग का, वो मैं आपको फ़ोटोज़ के माध्यम से, जो एक टाटा कमिंस इंजन है उसमें आई थी, मैं फ़ोटोज़ के माध्यम से आपको दिखाना चाहूँगा वीडियो में। चलिए अब देखिए, यहाँ पे ये बहुत ही क्लासिक एग्जांपल है। ज़रूरी नहीं है कि जो क्रैंक सेंसर है, जैसे ये क्रैंक सेंसर है, ये ज़रूरी नहीं है फ्लाईव्हील पे ही लगाओ। अब आपकी जो क्रैंक शाफ्ट है, ठीक, ये पूरी मान लेते हैं, ये हमारे पास ये क्रैंक शाफ्ट है, ठीक, उसका एक सिरे पे फ्लाईव्हील लगा रहता है, दूसरे सिरे पे कोई ना कोई पुली लगी रहती है। यहाँ पे डैम्पर पुली लगी रहती है इस तरफ, तो डैम्पर पुली के ऊपर भी लगाएंगे अगर हम क्रैंक सेंसर तो भी ठीक है, यहाँ पे लगाएंगे फ्लाईव्हील पे तो भी ठीक है। तो कमिंस के इंजन में जो है डंपर पुली पे लगी रहती है, और ये डंपर पुली यहाँ पे लगी रहती है। अभी हमने हटा रखा है, ये आपका फ्लाईव्हील सेंसर या क्रैंक सेंसर इसे आप कह सकते हैं, ये यहाँ लगा हुआ है। अब ये जो डंपर पुली यहाँ थी, ये 4 बोल्टों पे कसी रहती है, चारों बोल्ट उसके ढीले हो गए थे। ये देखिए, ये इसकी डंपर पुली है, ये हमने बाहर निकाल ली है, एक बोल्ट इसके अंदर टूट गया है। ये 4 बोल्टों पे कसी रहती है, चारों बोल्ट ढीले हो गए थे। ढीले होने के कारण जो है आपका जो सिग्नल था क्रैंक सेंसर का, वो गलत समय पे गलत सिग्नल जो है जा रहा था, और इंजन में मिसिंग और स्मोक का प्रॉब्लम हो रहा था। यहाँ पे आप देख सकते हैं, एक चीज़ मैं आपको दिखाऊं, जैसे फ्लाईव्हील पे तो अलग अलग दांते होते हैं, उसी तरीके से यहाँ पे ये गैप, ये जो है होल्स हैं, स्लॉट्स बने हुए हैं, लेकिन ये स्लॉट देखिए, ये डबल स्लॉट के बराबर एक स्लॉट है। तो यहाँ पे, तो जब भी क्रैंक सेंसर पे ये स्लॉट आता है, वो समझ जाता है कि पहला पिस्टन जो है टॉप पे आने वाला है। तो ये डंपर पुली यहाँ पे पूरी तरीके से जो है ढीली हो चुकी थी। एक बोल्ट जो है इसके अंदर टूट भी चुका है, आपको जो है दिख भी रहा होगा यहाँ पे। तो इसी वजह से ये इशू इसमें आ रहा था। तो हमें गाड़ी को अगर कोई फॉल्ट कोड नहीं आ रहा है तो थ्योरी पूरी पता होनी चाहिए कि किस कारण से मिसिंग आ सकती है, किन किन कारणों से गाड़ी जो है स्टार्ट नहीं होगी या नॉकिंग करेगी, उसके पीछे की पूरी थ्योरी आपको पता है, तो फॉल्ट ढूंढना, डायग्नोस करना थोड़ा आसान हो जाता है। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।